My name is Samara A. Chaco and I'm a sprint kayaker, and I have represented India at the Junior World and Senior World Championships this year, and I specialize at K1 500 meters. So we have been doing a lot of tests which were world class, but the one test that stood out for me was the Cooper test, which I learned about my VO2 max that I could improve, which would help me at my event. And the bench press and bench pull, also I learned about how much max weight I could lift, which was really helpful, and I could look forward to improving. We did a lot of strength and conditioning and even the physio, which I learned that I have an asymmetry between my left and right shoulder, which has been really helpful as I'm going into a new season, and I could correct it and my timings could improve is what I've learned from here. My next target is the Asian Games. So I am targeting to give my season best, personal best, and place for a podium finish. But with this testing, I've learned that there's a lot more to improve from my side and to put in more of the smart work. Then it's not about just training. I would like to thank JSW, IIS and IKCA and HP Academy for giving me this wonderful opportunity and supporting me and bringing me here so that I could get better at my sport and represent India. And I would like to thank the staff, the physio team, because mainly I think I learned a lot from the physio perspective that would help me as a elite sprint kayaker. Media team, yes, for recording me. मेरा नाम पार्वती जी, मैं कायाकिंग प्लेयर हूँ। कायाकिंग में मैं 500 में अभी फोकस कर रहा है। एशियन गेम्स में 500 आ रहा है, इसलिए 500 में अभी फोकस कर रहा है। पहले हमको CMJ था और सिट एंड रीच हैंड ग्रिप का था। उसमें दोनों हाथ में कौन सा में पावर है वही मैं कायाकिंग है, मेरे को इक्वल करके जाना है, दोनों हाथ में इक्वल पावर चाहिए, इसलिए वो अच्छा था। कौन सा हाथ में कम में कौन सा में ज़्यादा है वो पता चल गया। अभी कूपर टेस्ट भी था रनिंग में, वो पहले बार कर रहा है। रनिंग करके ब्लड भी ले रहा था, वो अभी पहले बार कर रहा है, इतना साल हो गया गेम में। फिजियो भी था, न्यूट्रिशन भी था, सब अच्छा था। सब फ्रेंडली हमको बात कर रहे हैं, क्या कमी वो बता रहे हैं, करके उसी टाइम में हमको बता रहे हैं ये चाहिए। और एक्सरे का भी था, बोन का इंटेंसिटी वो भी कम था, वो भी बताया क्या करना है वो ठीक करने के लिए। फिजियो में भी कोर का, एब्स का, दोनों हाथ का स्ट्रेंथ का भी देखा है, वो अभी हमको बताएगा क्या कम है, क्या चाहिए कायाकिंग करने के लिए। तो इसलिए अच्छा लग रहा है इधर आके। बॉडी में क्या कमी है वो मेरे को अभी पता चल रहा है, उसको पता है वो एशियन गेम्स के लिए अच्छा लगेगा। अभी मेरा ट्रेनिंग उसी हिसाब से डिजाइन करेगा कोच ने, वो दोनों हाथ के एक साथ मिलने के लिए पावर वो ऐसे लेके जाएगा। मेरा नाम अरविंद वर्मा है और मैं कैनो का प्लेयर हूँ और मैं BG सेंटर रुड़की से बिलोंग करता हूँ। मुझे स्पोर्ट्स में अभी ओनली 2 इयर्स हुए हैं। मैंने 2023 में स्टार्ट किया था और ये जो टेस्ट है वो मेरे लिए नए ही हैं और बहुत सारे टेस्ट है, जैसे मेरे पूरी बॉडी का चेकअप वगैरह, ब्लड चेक, VO2 मैक्स, ये सब हुआ है, तो ये मुझे बहुत हेल्प करेगा। टारगेट यही है कि इस बार एशियन गेम्स का मेडल का कलर बदलना है और जो यहाँ पर टेस्ट हुए हैं मुझे मतलब मेरे इम्प्रूवमेंट में हेल्प करेंगे बहुत ज़्यादा। और मैं कोच के साथ भी डिस्कस करूँगा और यहाँ भी मुझे बहुत मेरी बॉडी के बारे में बहुत चीज़ें पता लगी हैं, उससे मैं काफ़ी मेरा इम्प्रूवमेंट होगा। हाँ, जो मेरी बोन्स हैं वो बहुत वीक हैं और मैडम ने बोला है इनको काम इस पे करेंगे और मैं कोच से डिसाइड करके उन पे ही काम करूँगा ज़्यादा। अब ऑल इंडिया देखी जाए तो यहाँ की फैसिलिटीज़ बेस्ट हैं और मैं IKC और THDC को धन्यवाद करना चाहूँगा कि उन्होंने यहाँ में भेजा। हाय, आई एम मेघा प्रदीप, आई एम कैनोइंग प्लेयर। अभी मैं 10 साल हो गया मेरा स्पोर्ट्स लाइफ में। एशियन चैम्पियनशिप ब्रोंज मेडलिस्ट है 2024। अभी मैं भोपाल से आ रहे हैं। अभी हमारा एशियन गेम्स का ट्रायल हो गया। अभी हमारा इधर आने का मेन प्लान एशियन गेम्स का हमारा टेस्टिंग हो रहा था, फिजिकल टेस्ट। मैं पहली बार इधर आके ये सब कुछ देख रहे, बहुत अच्छा लग रहा है, बिकॉज न्यूट्रिशन हो, साइकोलॉजी, सब कुछ मेरे को अच्छा लग रहा है इधर आके, क्योंकि हमारे बॉडी में क्या कमी है और वो कमी के ऊपर क्या करना है, न्यूट्रिशन हो कुछ भी हो, सब कुछ इन लोग बहुत अच्छी सी क्लास करके और सब कुछ हमको बता दिया। और इधर का स्टाफ का बिहेव सब कुछ गुड फील इधर आने के बाद।